तो आज ले लिए हैं, इसको खरबूजा भी बोलते हैं और लालमी भी बोलते हैं। देखने में हरा और उजर काटिएगा तो और अंदर एकदम मीठा और जबरदस्त है। देखिए लोग कैसे कैसे अपना अपना बोरा संभाल रहे हैं और ले रहे हैं। ये भैया कहाँ से आए हैं आप लेके इसको? बाराबंकी से। ये बाराबंकी का माल है, समझना। सुनने में आता है बाराबंकी का माल बढ़िया होता है। आप लोग भी आइएगा, ले लीजिएगा। हाँ, आ रहे हैं रुकिए। धन्यवाद आपको।